हेलो बच्चों, वेलकम टू लिटिल नोवा किड्स। यहाँ मस्ती भी है और लर्निंग भी। बच्चों, ये आवाज करने वाला सांप देखो, ये है रैटल स्नेक। हिंदी में इसे झनझनिया सांप कहते हैं। इसकी पूंछ में आवाज करने वाला हिस्सा होता है और ये खतरा होने पर झनझनाहट की आवाज करता है। बच्चों, ये छोटा लेकिन खतरनाक सांप देखो, ये है सॉ स्केल्ड वाइपर। हिंदी में इसे फुरसे कहते हैं। इसके शरीर की खाल खुरदरी होती है और ये अपने शरीर को रगड़कर आवाज निकालता है। बच्चों, ये बड़ा सा और डरावना सांप देखो, ये है बुश मास्टर। हिंदी में इसे जंगली वाइपर कहा जाता है। ये घने जंगलों में रहता है और ये तेजी से हमला करता है और जहरीला होता है। बच्चों, ये है ग्रीन एनाकोंडा। हिंदी में इसे हरा अजगर कहते हैं। ये बहुत लंबा और ताकतवर होता है और जानते हो, हरा अजगर पानी और जमीन दोनों में रह सकता है और अपना शिकार पकड़ने में माहिर होता है। बच्चों, ये है किंग कोबरा। हिंदी में इसे नागराज कहते हैं। क्या तुम जानते हो, ये दुनिया का सबसे लंबा पॉइजनस सांप है और ये खतरा आने पर अपनी गर्दन फैलाकर बड़ा दिखता है और डराता है। बच्चों, ये खतरनाक सांप देखो, ये है रसल्स वाइपर। हिंदी में इसे चेन वाइपर कहते हैं। इसके शरीर पर गोल गोल निशान होते हैं और आपको पता है, ये भारत में पाया जाता है और बहुत जहरीला होता है। बच्चों, इसकी नाक जरा ध्यान से देखो, ये है हॉग नोज स्नेक। हिंदी में इसे सुअर नाक सांप कहते हैं। इसकी नाक ऊपर की तरफ मुड़ी होती है और ये खतरा महसूस होने पर मरने का नाटक करता है। बच्चों, ये पीली और काली धारियों वाला सांप देखो, ये है बैंडिट क्रेट। हिंदी में इसे धारियों वाला करैत कहते हैं। इसके शरीर पर साफ पट्टियां होती हैं और ये पानी और जमीन दोनों जगह पाया जाता है। बच्चों, ये है पाइथन। हिंदी में इसे अजगर कहते हैं। ये बहुत लंबा और मजबूत सांप है जो जमीन और पानी दोनों में रह सकता है। पाइथन अपनी ताकत से धीरे धीरे शिकार को पकड़ता है और उसे घेर लेता है। बच्चों, पेड़ों पर लिपटा हुआ ये हरा सांप देखो, ये है ग्रीन ट्री पाइथन। हिंदी में इसे हरे पेड़ का अजगर कहते हैं। इसका हरा रंग इसे पेड़ों में छिपने में मदद करता है और ये पेड़ों पर रहकर शिकार का इंतजार करता है। बच्चों, ये है सी स्नेक। हिंदी में इसे समुद्री सांप कहते हैं। ये पानी में तेजी से तैरता है और बहुत जहरीला होता है और जानते हो, खतरा महसूस होने पर ये जल्दी से छुप जाता है। बच्चों, ये है बम्बू पिट वाइपर। हिंदी में इसे बांस वाइपर कहते हैं। ये छोटे छोटे पेड़ों और बांस पर रहना पसंद करता है और धीरे धीरे अपने शिकार के पास जाता है और ये आसानी से पेड़ों में छुप सकता है। बच्चों, ये बड़ा और ताकतवर सांप देखो, ये है बोआ कॉन्स्ट्रिक्टर। हिंदी में इसे बोआ अजगर कहते हैं। ये अपने शिकार को लपेट लेता है और फिर धीरे धीरे दबाकर उसे काबू में करता है। बच्चों, ये पतला सा सांप देखो, ये है गार्टर स्नेक। हिंदी में इसे धारीदार सांप कहते हैं। इसके शरीर पर लंबी लाइनें होती हैं और ये तेज चलता है और कीड़े मकोड़े खाता है। बच्चों, ये है रैट स्नेक। हिंदी में इसे धमन सांप कहते हैं। ये चूहों को पकड़कर खाता है और ये पेड़ पर चढ़ना और तैरना भी बहुत पसंद करता है। बच्चों, ये रंग बिरंगा सांप देखो, ये है कॉर्न स्नेक। हिंदी में इसे मक्का सांप कहते हैं। इसके शरीर पर सुंदर डिजाइन बने हुए होते हैं और आपको पता है, ये जहरीला नहीं होता और छोटे जानवर खाता है। बच्चों, ये चमकदार काला सांप देखो, ये है क्रेट। हिंदी में इसे करैत कहते हैं। ये रात में ज्यादा निकलता है और शिकार करता है और ये बहुत जहरीला होता है और चुपचाप चलता है। बच्चों, ये रंग बिरंगा सांप देखो, ये है मिल्क स्नेक। हिंदी में इसे दूधिया सांप कहते हैं। इसके शरीर पर लाल और काले रंग की पट्टियां होती हैं और ये जहरीला नहीं होता और छोटे जीव खाता है। बच्चों, जरा ऊपर पेड़ों की डालियों पर ध्यान से देखो,
वहाँ छिपा हुआ ये सांप दिख रहा है, ये है ट्री बोआ। हिंदी में इसे पेड़ पर रहने वाला बोआ कहते हैं। ये पेड़ों की डालियों पर आराम से रहता है और ये ऊपर से अपने शिकार पर अचानक हमला करता है। बच्चों, ये बहुत तेज रफ्तार वाला सांप ब्लैक माम्बा देखो, हिंदी में इसे ब्लैक माम्बा कहते हैं। ये दुनिया के सबसे तेज सांपों में से एक है और ये बहुत तेजी से चल सकता है और अपने दुश्मन से बच निकलता है। बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को शेयर करो। जल्दी मिलते हैं अगली मज़ेदार वीडियो में।